हेलो फ्रेंड्स, प्रमोद कुमार ऑफिशियल में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका अपना मेडिकल दोस्त प्रमोद कुमार। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कोरोना वायरस से जमे कफ को कैसे बेअसर कर सकते हैं। एक्सपर्ट ने पाया है कि कोरोना वायरस सबसे पहले गले में जाता है, वहां वायरस को बढ़ाता है। वायरस की संख्या बढ़ने से गले और छाती में मोटा कफ जमने लगता है, जिसकी वजह से सांस के जितने भी रास्ते हैं बंद होने लगते हैं, जिस वजह से ऑक्सीजन अंदर नहीं पहुंच पाती है। ये मोटा कफ 3 दिनों तक गले में रहता है और इसके फेफड़ों में पहुंचने से परेशानियां शुरू हो जाती हैं। बाद में शरीर के अंगों जैसे लंग्स पर अटैक करता है। ये किडनी, लीवर और लंग्स को डैमेज करता है। वायरस के शरीर में घुसने के बाद क्या होता है, जैसे ही वायरस के कण बढ़ने लगते हैं और वो बाहर निकलते हैं और वो गले के आसपास की कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं। ऐसा होने से अक्सर गले में खराश और गले में सूखी खांसी शुरू हो जाती है। ये कण धीरे धीरे सांस की नली को धीमा करने लगते हैं। जब वायरस लंग्स में पहुंचता है तो लंग्स की थैली को डैमेज करता है और फेफड़ों में पानी भर जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। कुछ लोगों को सांस लेने में इतनी परेशानी होने लगती है कि उनको वेंटिलेटर पर रखने की आवश्यकता होती है। सबसे खराब मामलों एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम के रूप में जाना जाता है। इसमें लंग्स इतने अधिक तरल पदार्थ से भर जाता है कि सांस ही नहीं आती है और रोगी की मौत हो जाती है। अब आपको बताते हैं गले में जमा कफ को कैसे बेअसर कर सकते हैं। अगर इस कफ को गले में ही बेअसर कर दिया जाए तो उसे लंग्स में जाने से रोका जा सकता है। इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी का सेवन करना होगा। आप गर्म चाय, काफ़ी, गर्म पानी, हल्दी के साथ गर्म पानी जैसे चीज़ों का भरपूर सेवन कर सकते हैं। इसमें गले में जमा कफ पिघलकर पेट में चला जाता है। पेट में गैस्ट्रिक जूस होता है जो उस कफ को बेअसर कर सकता है। गर्म पानी के गरारे गले में जमा कफ को खत्म करने के लिए आप रोजाना गर्म पानी या हल्दी के पानी से गरारे कर सकते हैं। इनमें एंटीसेप्टिक गुण होता है जो कफ को खत्म करने में मदद करते हैं। इसके अलावा आप बीटाडीन से भी गरारे कर सकते हैं। इम्यूनिटी सिस्टम को करें मजबूत। कोरोना से बचने के लिए शरीर को मजबूत बनाना बेहद जरूरी है। अभी तक देखा गया है कि वायरस ऐसे लोगों को ज़्यादा चपेट में ले रहा है जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है। इसका मतलब ये है ऐसे लोग जो बार बार बीमार पड़ते हैं, इनके लिए आप रोज़ाना विटामिन डी, अदरक, मुलैठी, दालचीनी, लहसुन, मशरूम और उन सारी चीज़ों का सेवन करें जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है। अगर आप ये वीडियो YouTube में देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।